પવિત્ર ધામ સમાવેશ થાય છે કેદારનાથ ધામ ધામનો મહિમા અનેક ગણો છે અહીંયા આવતાની સાથે જ આપણે સ્વર્ધ નો અનુભવ થાય છે આપણે જોઈ છે એનો મહિમા વિશે હું તો શું કહું છું છે કે કેદારનાથ ધામ ના છે અક્ષય દિવસે ખુલે છે અને ભાઈ કેદારનાથ ના દર્શન ઋતુમાં તો ભગવાન એમનું સ્થાન કૂકીમઠ જે અહિયાં થોડું દૂર છે અને નીચેની સાઈડ છે ત્યાં આપણે એમના દર્શન કરી શકતા હોઈએ છીએ પછી બીજું તો આપણે મંદિરના અંદરના ભાગમાં જોઈએ તો મંદિરની અંદર નંદી છે એ નંદીનો પાછળનો ભાગ નંદી પાછળનો ભાગ અને કેદારનાથ ધર્મ સ્થિત છે અને જો આપણે દ્વાદશ જ્યોતિ જ્યોતિલિંગ જો પૂર્ણ કરીએ તો એની સાથે આપણે નેપાળ સ્થિત પશુપતિનાથ એમના દર્શન કરવા ખુબજ જ વાદા જ્યોતિલિંગ ની સફળ થાય છે કેમ કે પશુપતિનાથ નેપાળ સ્થિત જે છે ત્યાં નંદી આગળનો ભાગ એટલે અહીંયા જે નંદી પાછળનો ભાગ છે અને આગળનો ભાગ ત્યાં પશુપતિનાથ માં સ્થિત છે તો આ હતો એક કેદારનાથ ધામનો અપાર મહિમા તો ચાલો આપણે જે અહીંયા યાત્રિકો દર્શનાર્થીઓ જે બધા આવ્યા છે એમની પાસેથી થોડું જાણીએ કે એ શું કહેવા માંગે છે તો આવો મારી સાથે આપણે આપ્યો હતો तो तो यहाँ कैसा लग रहा है मेरा नाम मार्ग हिमाचल है मुंबई से आई यहाँ पे कल चाहिए है से आई बहुत पाकिस्तान मिला तो मेरा एक्सपीरियंस तो बहुत अच्छा है और मैंने कल यहाँ पे अविश्वर किया तो इन्होंने बताया कि ये मुंबई से आए हैं और यहाँ आप पैदल आए के घोड़े में खर्चा नहीं लगे मैं आधे बच्चों तक चलते आई खर्चा अच्छा इन्होंने खर्चा किया है पैदल नहीं आए ये आपको कैसा फील हो रहा है ये मतलब देखिए तो है तो पे कुछ हो रही सच स्वर्ग नहीं आखिर होते हैं बहुत जैसे मैंने मंदिर के दर्शन के अंदर मैं पूजा होती तो मेरी मतलब साक्षात भगवान के दर्शन होना स्वर्ग आना આધુનિક પાસે કિચની અને નાનું કો કેવા હતા એ અહીંયા આવીને કેવી અનુસક્તિ તો તમે જોઈ શકો છો અહીંયા હું કેમેરામાં નીકે કે આંખો તમને ચિત્ર અહીંયા નું દર્શાવે કે કેવી રીતે છે એટલા બધા લોકો કેટલા દર્શનાર્થી અહીં આવે છે દર્શન જોવા માટે અને દર્શન હોવાથી કેટલી બધી ભીડ છે આ તમે જોઈ શકો છો કલા કો કલા કો અહીં લાઈનમાં ઊભો પડી છે ત્યારે આપણે જઈએ કે દર્ના તો બના दर्शन करने के है, एक लिए आया हूँ दर्शन करते ही जाये जो है उनको पहले दर्शन देके पास कैसे है उनके मैंने पहुँच है आपको नेता का आगे जा रहे हैं बाबा उनके लिए ही खुले हुए हैं हम के लिए नहीं खुले हुए हैं हम लोग कर रहे हैं इस कारण तो इन्होंने ऐसा बताया कि जो वी वाले हैं उनको सबसे सबसे पहले दर्शन दे रहे हैं और ये जो आम आदमी लोग हैं उनको लाइन में खड़ा रहना पड़ रहा है बाज चार बाज से पाँच घंटे तक तो लाइन है वहीं पे खड़ा रहना पड़ रहा है वो लोग ऐसा बोल रहे हैं कि जो पैसा दे रहे हैं उनको सबसे ज्यादा पहले दर्शन हो रहे हैं बाकी सबको इतनी सारी लाइन आप सब लोग देख सकते हो यहाँ पे सब लोग कैसे खड़े हुए हैं लाइन में अब आप सबकी मनोकामना पूर्ण करें उसके लिए एक साथ जोर से बोल दो हर हर महादेव तो आपने जो कह रही है कि बधाई अनुभव छात्र अनुभव के दूर आप कहाँ ऐसी आए हो आप नेपाल से आए आपका नाम क्या है ओके और आपको कितना दिन हुआ यहाँ मतलब यहाँ आपने स्टे किया आप आज भी दो बजे रास्ते गलते हैं पाँच घंटा से लाइन। पांच घंटा से। से घंटा आप लाइन में खड़े हो। आपको कोई पास नहीं मिला नहीं मिला पास के पास आदमी नहीं रखते हैं। आंख से देख देखते हैं नहीं होता है कहाँ पर भगवान पैसा दिखता है की वी आई पी लोग दर्शन करेंगे आप आपसे पवित्र आपको ऐसा रहा है वैसे हो रहे हैं वैसे हम खुद देखें हमारे साथ पचास सौ रुपया देकर यहाँ वी आई दर्शन किया है हम पब्लिक लोग दिन तब तभी घोड़ा नहीं चढ़ा तब तो तो हम पैसा दे कर भगवान का दर्शन करेंगे यहाँ पर केदारनाथ में हम लोग नेपाल में तो ऐसा पैसा पैसा लेने कानून नहीं है ऐसा आदमी मुस्कोर होता है मंदिर में हम निकाल कर फेंक देते हैं तो ऐसा कहना है कि यहाँ जो ઈમાનદાર આદમી હોત જો આમ આદમી હોતુ સબ લાઈન મેં ખડે રહે બડે બડે જ પૈસા આપણે આવી ગયા છીએ કેદારનાથ ના એમની પાસે તો આપડે ચાલો એમને પણ એમના પૂછીયે કે એમના અનુભવો કેવા છે અને અહિયાં એ લોકો કેટલા વર્ષોથી છે કેટલા વર્ષો થી બાબા કેદારનાથ કરી રહ્યા છે આપણે સારો થી मुझे कम से कम जो है पहले में पहले में वीरा के लोगों का धन्यवाद अदा करता हूँ आप इस कड़ा के छठ में जो है इस हिमालय में पहुंचे हुए हैं और देश विदेश के जाति की आवाज़ को जन समस्या को लेकर आप जा रहे हैं तो मैं श्री केदारनाथ की कोई के सभा की ओर से केदार सभा की ओर से आपका धन्यवाद अदा करता हूँ और आप यहाँ केदारनाथ धाम का इतिहास कुछ बता सकते हैं तो बता सकते हैं ऐसा कि मैं चालीस साल से यहाँ पर रहता हूँ साठ साल की उम्र मेरी हो गई है सर्वप्रथम आज आप जो यहाँ पे आए मैं जो है यहाँ पे नरेंद्र मोदी का जन्म आज जन्मदिन है मैं उन जन्मदिन के अवसर पे जो है सभी देश विदेश के लोगों का जो है धन्यवाद अदा करता हूँ कि परमात्मा उनको जो है इस उम्र में ऐसी शक्ति प्रदान करे कि ताकि वो जो है पूरे देश और दुनिया में भारत का नाम रोशन करें તો આપણે સાંભળ્યું કે કેટલું સરસ એમણે કીધું અહીંયાનું એમનો ઇતિહાસ કીધું અને નરેન્દ્ર મોદી જેમનો આજે જન્મદિવસ છે તો એમના પણ વિશે કીધું કે એ ખૂબ જ આગળ વધે પ્રગતિ કરે અને દેશને પ્રગતિના પથ પર લઈ જાય આપ્યા કેટલા સાલો છે સેવા કરી રહ્યા પચીસ સાલ સુધી पच्चीस साल से यहाँ पे है आप यहीं पे रहते हो ठंड का मौसम नहीं छह महीने यहाँ पे रहते हैं और छह महीने में रहते हैं जहाँ शंकर जी का और, और यहाँ हर साल इतने सब दर्शनिक आते हैं जहाँ दर्शन करने के लिए तो आप उनके बारे में कुछ बता सकते हो जी बिल्कुल यहाँ पे पिछले साल 21 लाख लोगों ने लगभग दर्शन किए हैं और इस साल अभी तक साढ़े ग्यारह लाख यात्रियों ने दर्शन किए हैं बिल्कुल श्री केदारनाथ जी द्वादश ज्योतिर्लिंगों में एक है और ग्यारहवें ज्योतिर्लिंग में इनका स्थान है और श्री केदारनाथ जी अनुभूति जो जो यहाँ पर आता है और यदि उसको अनुभूति प्राप्त होती है यहाँ के विषय में यहाँ का वातावरण यहाँ की प्रकृति अपने आप में भगवान का स्वरूप है और जिनको यहाँ पे दर्शन मिलते हैं जिनको अनुभूति होती है वो यात्री बार बार आते हैं और भगवान केदारनाथ जी का आशीर्वाद होते हैं पर्याप्त होता है तो जब जो सब लोग कहते हैं कि केदारनाथ में आके हमें स्वर्ग की अनुभूति होती है तो वो सब सच कहते हैं बिल्कुल, बिल्कुल स्वर्ग जैसा है। जिनको स्वर्ग की अनुभूति मैं पहले बताया आपको अनुभूति सब अनुभूति यहाँ मिलती है जिसको यहाँ आके अनुभूति न मिले वो जिनकी यात्रा कैसे मानी जाएगी स्वर्ग की अनुभूति होती है और मैं तो ये जानता हूँ कि शत प्रतिशत यात्रा को अनुभूति होती है आपका हमें दर्शन करके खूब अच्छे अच्छा लगा आपसे बात करके और आप बता सकते हो आप यहाँ कितने साल से हो मैं यहाँ पे मतलब तीस वर्षों से मतलब बचपन से ही यहाँ पर आए हम लोग लेकिन अभी कंटिन्यू तीन दस वर्षों से यहाँ पे हूँ और ये नीचे धाम में सभी भूमि है जो भी तीन यात्रा यहाँ पे आते हैं श्रंखालय के आते हैं मेरा सभी यात्री हैं निवेदन है जो लोग तो यहाँ पे आए श्रद्धा के भाव के साथ आए और तो भगवान का जो हमारा सनातन धर्म है उसके उसे अनुसरण करते हुए आए यहाँ का जो माहौल है जो वातावरण है बिल्कुल देवमय है मतलब स्वर्ग की अनुभूति है ही स्वर्ग लोगों की मतलब अनुभूति होती है अगर आप भाव से रोकें तो अनुभूति तो मेरा सभी तीर्थ तो तीर्थयात्रों से निवेदन है आप यहाँ पे आए और भगवान शंकर के दर्शन के लिए ही मात्र यहाँ पे आए और भगवान के दर्शन करके आपकी है भगवान के लिए उसे पूरी करते हैं शुभकामनाएं शंकर जी मंगल करने वाले हैं

और मैं आज नरेंद्र मोदी जी हैप्पी बर्थडे हूँ उसके लिए प्रेस कर रहा हूं। उसके लिए इधर मैं प्रे करने आया मोदी जी के लिए कि वो देश के चला रहा है और इंडिया को आगे बनाए हर हर मोदी दर्शन करोदा दर्शन नो दाव लोज प्रार्थना સંગાર એન્ડ નર્સરી ગુજરાત સરકાર માન્ય સંગાર ફાર્મેન્ડ નર્સરી છેલ્લા ઓગણીસો થી સતત કાર્યરત કચ્છમાં સંગાર ફાર્મેન્ડ નર્સરી સંગાર ફાર્મ એન્ડ નર્સરીમાં ફ્રૂટમાં નવી નવી વેરાયટીઓ ઉપલબ્ધ છે જેમાં થાઈલેન્ડ આંબલી જાંબોબોર કિંગ જાંબુ મિયા ઝાંકી આંબા રેડ રેમ્પર આંબા વગેરે મળશે કુલ છોડમાં સુશોભનમાં બધા જ પ્રકારની વેરાયટી પણ હાજર મળશે એક વખત અવશ્ય મુલાકાત લ્યો અમારું એડ્રેસ નોંધી લેશો સંગાર ફાર્મ એન્ડ નર્સરી પોસ્ટ પીપરી તાલુકો માંડવી કચ્છ અમારા મોબાઈલ નંબર નોંધી લેશો સંગાર નારાયણભાઈ સામજી નાઇન એટ ટુ ફોર વન નાઇન સિક્સ વન ડબલ નાઇન ટુ ફાઇવ સિક્સ ઝીરો થ્રી વન સેવન ટુ संगार रामजीबाई आर डबल नाइन जीरो नाइन फोर फाइव जीरो फाइव वन फाइव